Okay, so here we gonna to study and why we are studying this chapter. Let's study this one in very detail. Okay, so first of all, why reproduction is important. The topic is that why there is a need for the reproduction process. Okay, so reproduction is important. First of all, why reproduction is important, let's discuss this one. Okay, so reproduction is important because it ensures the continuity of the life. It ensures the continuity of the life, or we are not going to extinct. Means, just imagine a person who born today, if there is no reproduction, the reproduction process stopped today. So within 100 years, max 100 years, all organism on this earth will going to be extinct. There will be no more human beings on the surface of the earth. So we can simply say that reproduction ensures the continuity of the species, or it ensures that we are not going to extinct. We are here forever because the reproduction ensures the continuity of the life. Okay. Moreover, whenever the reproduction is taking place, it results in the variation. What does it result? It results in the process of variation, means change, badlav hota hai. There are changes takes place in the human beings or in any organism that is taking place, that is going to reproduce. Okay, so the offspring that is being reproduced has some variation from its parents. Uske paas koi na koi variations hoti hai apne parents se. Among species, organism which provides survival advantage. Aur hum bol sakte hai ki jo variation hai, uski wajah se survival advantage milta hai. Jaise, for example, if I'm going to give an example of beetles. Okay. This is a beetle. This is red in color. Okay. And for example, there is some coding in the DNA. And whenever the reproduction is taking place, we know that simply the DNA is being copied. So if the DNA is being copied, and let's suppose while copying this DNA, the strand of DNA in which the coding of red color is being done, suppose due to some variation or some biochemical changes, this coding, there is a difference in the coding taking place. Okay, so because of that, this beetle becomes green in color instead of red when it reproduces. Suppose it gives 500, this red beetle gives birth to 2 or 3 or 5 or 10 red beetles, and out of them 1 or 2 is green. Let's suppose due to some variations, it becomes green in color. Some of the beetles become green in color. Okay. So this green color will give this beetles a camouflage advantage. छुपने की, अपने predator से छुपने की एक advantage provide करेगा. Okay. और उसकी वजह से क्या होगा कि it can hide himself, अपने आप को छुपा सकता है. और अगर ये अपने आप को छुपा सकता है, then what would happen बेटा? It will be given an extra survival advantage. So because of this variations, because of this reproduction, if the reproduction is not taking place, so then there would be no, सभी कुछ खत्म हो जाता. और reproduction की वजह से हमें सबसे बड़ी चीज है कि हमको variations आती हैं. और variations आने की वजह से we can simply say that some of the variations, some useful variations provides the advantage, survival advantage, and these survival advantage helps the organism to grow further. अब इस तरह से suppose करो ये green वाला further reproduce हुआ, उसने 2-3 red को जन्म दिया और बाकी उसने green को दिया, तो green green जो होंगे वो छुपते चले जाएंगे और red वाले को कोई भी predator मतलब crow वगैरह खाता रहेगा, तो red वाले खत्म होते चले जाएंगे, green वाले की generation जो है वो आगे बढ़ती जाएगी because they are not being eaten by the crow or some other predator. So in that case, we will simply say that the green colored generation will grow more further, and it will help this green color is helping them for their survival. Okay, so we can simply say that that reproduction ensures the variations, and variation ensure the survival advantage. Okay, it provides the survival advantage. Got it? That why reproduction is essential. So can you explain again the DNA part? Okay. Beta, there is a DNA, okay, which contain the genetic information. Whatever the organism is going to perform its function, okay, it is all stored in DNA. If we are having some the color of the skin, the hairs, the types of hairs, wrinkled or straight hairs, sometimes we have the skin color, or sometimes we have the ear lobes, we get attached or not. So whatever this is in the form of coding. The coding ki form mein humare paas DNA mein hota hai.
तो इसी तरह से सपोज कीजिए कि ये बीटल का डीएनए है, और इस बीटल के डीएनए में कहीं पर हमारे पास है कि ये रेड कलर का डीएनए बीटल होगा, लेकिन जब ये कॉपी कर रहा था अपने आप को, तो सपोज करो कि कॉपी करते वक्त इसके अंदर कुछ चेंज आ गया, वेरिएशन हो गया। अब ये क्यों हुआ वेरिएशन, ये भी हम लोग देखेंगे। अभी सपोज कीजिए कि ये चेंज हो गया, और उस चेंज की वजह से ये रेड की जगह ग्रीन कलर अब ये शो करने लगा है। तो ग्रीन कलर से क्या होगा कि ग्रीन कलर वाला बीटल जो होगा उसको एक सर्वाइवल एडवांटेज मिलती है, ठीक है, उसको एक सर्वाइवल, इट गेट द सर्वाइवल एडवांटेज। एंड बिकॉज ऑफ दैट सर्वाइवल एडवांटेज वी कैन सिंपली से दैट कि जो ग्रीन कलर वाला बीटल होगा उसको एक कैमोफ्लेज एडवांटेज मिलती है, और जो दूसरा वाला होगा उसको एक कैमोफ्लेज एडवांटेज नहीं मिलेगी। सो रिप्रोडक्शन हुआ तब उसको एडवांटेज मिली। इसी तरह से आप एग्जाम्पल ले सकते हो बैक्टीरिया का। जो बैक्टीरिया होता है वो सपोज करो किसी हार्श एनवायरनमेंट में रहता है, ठीक है, लेट्स इट लिव्स एट -15 डिग्री सेल्सियस, एंड ड्यू टू सम ग्लोबल वार्मिंग उस बैक्टीरिया को मतलब कुछ जो है मतलब चेंजेस देखने की वजह से उसके वहाँ का टेम्परेचर थोड़ा इंक्रीज हो गया, एंड लेट्स सपोज इट रीचेस टू द -0 डिग्री सेल्सियस, और वी कैन से -2 डिग्री सेल्सियस। तो ये काफ़ी चेंज है। तो अब अगर उसको आदत नहीं होगी इतने गर्म एनवायरमेंट में रहने की, है तो हमारे हिसाब से बहुत ठंडा लेकिन हो सकता है कि उसके लिए गर्म, तो क्या होगा कि धीरे धीरे करके जब इसके ऑफस्प्रिंग होते जाएंगे, सो इट विल स्टार्ट अडॉप्टिंग दिस टेम्परेचर, ये इस टेम्परेचर पर अडॉप्ट करना शुरू कर देगा अपने आप को, और उसकी वजह से इसको सर्वाइवल एडवांटेज उसको मिलनी शुरू हो जाएगी। तो रिप्रोडक्शन कहीं ना कहीं हेल्प करता है हम लोग को हमारे एनवायरमेंट में अडेप्ट करने की। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलता हूँ कि हमारे जो पेरेंट्स हैं वो अभी यहाँ पर रहते हैं, और अगर हमारी जनरेशन कहीं ऐसी जगह चली जाए जहाँ बहुत हार्श एनवायरनमेंट हो, तो शायद अभी हम लोग नहीं रह पाएंगे, लेकिन हमारी जो ऑफस्प्रिंग होगी धीरे धीरे करके उनको आदत पड़ती चली जाएगी उसी एनवायरनमेंट में रहने की, और धीरे धीरे करके वो उस एनवायरनमेंट को अडेप्ट कर लेंगे, और वो उसी तरह से अपनी बॉडी को अडेप्ट कर लेते हैं। जैसे देखा होगा कि जो ऑर्गेनिज्म या ह्यूमन बींग्स दैट लिव्स ऑन द हायर एल्टीट्यूड्स लाइक हिली रीजन्स, दे हैव वाइडर लंग्स एंड बिगर लंग्स एज कम्पेरिजन टू दोज ह्यूमन बींग्स दैट आर लिविंग ऑन द प्लेन एरियाज, बिकॉज ऊपर जो होती है वहाँ पर लंग्स में ऑक्सीजन कम होती है, एयर प्रेशर कम होता है, बिकॉज ऑफ दैट ऑक्सीजन का लेवल कम होता है या ऑक्सीजन का प्रेशर कम होता है या ऑक्सीजन कम होती है, तो उस वजह से उनको ज्यादा नंबर ज्यादा ब्रीथ करना पड़ता है, तो उसके लिए लंग्स बड़े होते हैं, उनके थोड़े लंग्स बड़े हो जाते हैं। सो दिस इज एन अडेप्टेशन अकॉर्डिंग टू द एनवायरमेंट। तो ये किससे हुआ, रिप्रोडक्शन से हुआ। अभी मैं जाकर वहां पर रहने लग जाऊंगा तो मेरे लंग्स बड़े नहीं होंगे, लेकिन जिस जिस तरह से ऑफिस स्प्रिंग्स होते जाएंगे उनके लंग्स अपने आप बड़े होते चले जाएंगे और उसी एनवायरमेंट को वो अडेप्ट कर लेंगे। सो रिप्रोडक्शन एंश्योर्स द कंटिन्यूटी ऑफ द लाइफ, इट एंश्योर दैट वी आर नॉट गोइंग टू एक्सटेंड, एंड मोर ओवर व्हेन वी रिप्रोड्यूस सम ऑफ द वेरिएशन चेंजेस अकर्स इन आवर बॉडी, एंड दीज वेरिएशन और चेंजेस हेल्प अस टू लिव मोर एंड मोर एंड प्रोवाइड्स मोर सर्वाइवल एडवांटेज। ओके, गॉट इट? यस सर। अहमद, यू अंडरस्टूड? यस सर। ओके, सो प्लीज कॉपी दिस वन and make the proper note, because this time we are going to have this objective question paper, so make the proper notes of each and every topic that we I'm teaching you, okay, so that you may understood more better, okay? And be continuous, please do not miss any class. Otherwise, your syllabus will be, because हम लोग को बहुत पढ़ना है बेटा, and we need to cover up each and every, we have to study each and everything in detail, and we need to cover up a syllabus in the बहुत syllabus हम लोग complete करना within 3 months, so or 2 or 3 months. So do not miss a single class. Got it? Note down. Done, sir. Done, sir. Okay. So now let's move further. Now, whenever the organism is being reproduced, okay, the DNA copying is important. Means every organism, if it is being reproduced, so first, what it will do first, it will be going to copy its DNA first, okay. So, for example, in this organism, let's just suppose this is an organism, it is going to reproduce, so it will first copy its DNA, and
this is the copied of this DNA. This is the original DNA, which will be in active form. And here the two DNA cannot work. So this will be in active form. Now, when this organism divides into two halves, then one is a copied DNA and another one is the original DNA. This will comes and they will behave as a new organism. Okay. So which is that process that is making this DNA copied? So there are certain biochemical reactions that is taking place in our body. And because of that biochemical process, the DNA is being copied. अब आपको लगता है कि हम लोग सेम खाना खाएंगे, सेम एनर्जी प्रोवाइड होगी हमेशा, सेम सेल्स में सेम चीज जाएगी, प्रोटीन हमारे अंदर सब कुछ सेम होगा एवरी टाइम? नो, इट इज नॉट पॉसिबल. सो वेन एवर देर मे बी सम लैकिंग ऑफ सम सब्सटेंस, कुछ ज्यादा हो सकता है, कुछ कम हो सकता है. तो कभी भी बायोकेमिकल प्रोसेस दैट द प्रोसेस दैट इज टेकिंग प्लेस इन आर बॉडी, इट कैन नॉट बी 100% एक्यूरेट एंड रिलायबल. मीन्स इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी बायोकेमिकल प्रोसेस, कोई भी बायोकेमिकल रिएक्शन जो हमारी बॉडी के अंदर होती है, वो हमेशा 100% सेम और एक्यूरेट और रिलायबल नहीं होगी. तो फिर हम बोल सकते हैं कि जो डीएनए कॉपी होगा उस प्रोसेस से, वो भी 100% एक्यूरेट एंड रिलायबल नहीं होगा, एग्जैक्ट कॉपी नहीं होगा, 100% एग्जैक्ट नहीं होगा. उसके अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस आ जाएंगे क्योंकि वो बायोकेमिकल प्रोसेस से कॉपी हुआ है और बायोकेमिकल प्रोसेस 100% एक्यूरेट नहीं होता. तो जब 100% एक्यूरेसी नहीं होगी तो ये डीएनए और इस डीएनए में कुछ ना कुछ फर्क होगा. देयर मे बी सम डिफरेंसेस इन बिटवीन द टू डीएनए, द टू कॉपीड डीएनए. सो इफ देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन द टू कॉपीड डीएनए, देन इन दैट केस वी कैन से दैट द कॉपीड डीएनए इज नॉट 100% एक्यूरेट एंड एग्जैक्ट टू द ओरिजिनल वन. सो इफ द कॉपीड डीएनए इज नॉट 100% एक्यूरेट एंड एग्जैक्ट, सो दिस विल रिजल्ट इन द वेरिएशंस, बिकॉज़ डीएनए के अंदर जरा सा भी वेरिएशन आया, चेंज आया, तो पूरा ऑर्गेनिज्म एकदम चेंज हो जाता है, ऑर्गेनिज्म के अंदर चेंजेस आते हैं. तो नो बायोकेमिकल प्रोसेस इज 100% एक्यूरेट एंड रिलायबल. सो वी कैन से दैट, वी कैन सिंपली से दैट दैट द ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस्ड बाय दिस प्रोसेस और द कॉपीड डीएनए इज नॉट 100% एग्जैक्ट एंड एक्यूरेट. इट हैव सम चेंजेस, इट माइट हैव सम चेंजेस, उसके अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस आएंगे. ओके ओके, गॉट इट? यस सर. ओके, सो लेट्स मूव फर्दर. Now there are the two types of parents. There are two types of mode of reproduction. One is the sexual mode of reproduction, and another one is the asexual mode of reproduction. Okay. If I'm talking about the sexual mode of reproduction, so in that case, asexual mode of reproduction में किसी भी तरह से हम बोलेंगे कि दो organism की जरूरत नहीं पड़ती. मतलब क्या हुआ इसका? एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में हमारे पास सिंपल एक डीएनए होता है. वी हैव अ सिंपल डीएनए. ओके, एंड दिस डीएनए कॉपी इटसेल्फ फर्स्ट, बट इट विल कॉपी इट्स जेनेटिक मटेरियल एंड देन इट विल डिवाइड इनटू टू पार्ट्स. ओके, लेट्स सपोज दिस इज कॉपीड एंड दिस इज इन द सेम ऑर्गेनिज्म, एंड देन लेटर इट विल बी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स और टू और थ्री पार्ट्स, जितने भी इसने कॉपी किए होंगे उतने ही पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा और उतने ही ऑर्गेनिज्म बन जाएंगे हमारे पास. तो दिस इज कॉल्ड द एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन. एक्चुअली हमारे पास दो तरह के सेल्स होते हैं बॉडी में. दे आर द टू टाइप्स ऑफ सेल्स. वन इज द हैप्लॉइड सेल्स एंड वन इज द डिप्लॉइड सेल. ओके, एंड और डिप्लॉइड सेल्स जो होते हैं उनको हम लोग सोमेटिक सेल्स भी बोलते हैं. सोमेटिक सेल्स एंड हैप्लॉइड सेल्स आर द गैमेट्स. Are the gametes, or we can call them the reproductive cells, reproductive cells, or we can call them the germ cells. हम इनको कुछ भी बोल सकते हैं. Somatic cells जो होते हैं वो diploid होते हैं. Diploid मतलब they are. अब समझने की कोशिश करना बेटा. जो ऑर्गेनिज्म एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन से रिप्रोड्यूस होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारी बॉडी के अंदर भी बहुत सारे सेल्स है जो रिप्रोड्यूस करते हैं. जैसे सपोज कीजिए कि ये एक आरबीसी है, रेड ब्लड सेल्स है, या कोई भी एक सेल है जो हमारी बॉडी के अंदर फिर से अपने आप को मल्टीप्लाई करके ग्रो कर रहा है. सो इन दैट केस दिस सेल विल सिंपली कॉपी इट्स डीएनए एंड देन विल डिवाइड इनटू टू पार्ट्स. दिस टाइप ऑफ डिवीजन इज कॉल्ड माइटोसिस, और वी कैन सिंपली से दैट कि इसमें पूरा का पूरा डीएनए एक ही ऑर्गेनिज्म से आया है, उसी ने कॉपी किया, सिंगल पेरेंट है, उसी ने कॉपी किया. And then it is sending it to both
it is dividing into two parts. Okay, so this type of DNA is called, this type of division is called mitosis. Mitosis. Okay, this type of division is called mitosis. इसमें पूरे एक ही ऑर्गेनिज्म का डीएनए है और वो ही डिवाइड कर गया है दो पार्ट में. देर इज नो टू पेरेंट्स इन्वॉल्व. ओके, लेकिन कभी कभी कैसे होता है कि जैसे हमारे पास वी हैव द टू टाइप्स ऑफ सेल्स. लेट सपोज हमारे पास दो तरह के सेल्स होते हैं हमारी बॉडी के अंदर. एक होते हैं डिप्लॉइड सेल्स, एक होते हैं हैप्लॉइड सेल्स. ठीक है, हैप्लॉइड सेल्स आर द गैमेट्स जो कि मेल के अंदर होता है स्पर्म, एंड दैट इन फीमेल इज ओवम. एंड डिप्लॉइड सेल्स हमारे पास सोमेटिक सेल्स के फॉर्म में होते हैं, जैसे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, मसल सेल्स, जितने भी अदर सेल्स हैं उनको हम लोग डिप्लॉइड सेल्स बोलते हैं. एंड नाउ टॉकिंग अबाउट दिस वन, बेटा ध्यान समझना, जब डिप्लॉइड सेल्स रिप्रोड्यूस करते हैं तो वो माइटोटिक डिवीजन से रिप्रोड्यूस करते हैं. लेकिन जब हैप्लॉइड सेल्स, हैप्लॉइड सेल्स का मतलब क्या हुआ, दे आर गोइंग टू हैव द हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स. जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे पास जो डिप्लॉइड सेल्स होते हैं दे आर गोइंग टू हैव 46 क्रोमोसोम्स, एंड द हैप्लॉइड सेल्स आर गोइंग टू हैव द 23 क्रोमोसोम्स. ओनली 23 क्रोमोसोम्स आर प्रेजेंट इन द हैप्लॉइड सेल्स, हाफ. हैप्लॉइड मतलब हाफ. सो व्हेन द हैप्लॉइड सेल्स ऑफ फीमेल दैट वी कॉल द जर्म सेल और ओवम दैट इज गोइंग टू हैव इन फीमेल ओवम एंड इन द मेल दैट इज द स्पर्म. And these two cells are going to have the half number of chromosomes. Here it is going to have half and it is also going to have half. When they fuse together, they again form a cell that will be again a haploid diploid cell. Half from this one and half from this one. DNA copying hua, a DNA copy hua half se, aur ek pura DNA bana. So isme 50% characteristic ek dusre parent ki hai female and 50% characteristic is from the male parents. And since we are getting the 50-50% characteristic from the male and female parents, so the diploid cell that we call the zygote, जिसको हम लोग zygote बोलते हैं, इसके पास ज़्यादा variation होगी as comparison to इस वाले की comparison में, कि यहाँ पर एक ही parent का DNA involved हुआ, उसी ने copy किया और उसी ने दो organism में convert कर दिया. लेकिन यहाँ पर क्योंकि दो बिल्कुल अलग individual के DNA का involvement हो रहा है, so 50% characteristic will be from this parent and 50% characteristic will be from this parent. So as a result of which we can simply say that ki jo sexual mode of reproduction se, yani ye hai sexual mode of reproduction jisme gametes ka involvement hota hai, male or female yani do parents ka zarurat hoti hai, aur unme jab male or female gametes aapas mein fuse karte hain to ek naya cell banta hai jisko hum log zygote bolte hain, aur fir ye zygote further divide karne lag jayega, apne aap apni hi copy banane lag jayega. To ab ye अपनी ही कॉपी बना रहा है. अब यहां पर ये एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन से रिप्रोड्यूस कर रहा है, फिर ये बंच ऑफ सेल्स, बहुत एक बंच ऑफ सेल्स बना लेगा. उसके बाद ये इट विल बी कन्वर्टेड इनटू एम्ब्रियो. एम्ब्रियो के बाद ये फर्दर, वो हम लोग आगे पढ़ेंगे कैसे होता है. लेकिन फिलहाल बात ये है कि देयर आर टू टाइप्स ऑफ रिप्रोडक्शन, वन इज द सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन, अनदर वन इज द एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन. तो इन एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन द वेरिएशन इज लेस. व्हाई द वेरिएशन इज लेस? बिकॉज इन दिस केस Only a single parent DNA is involved, and that is being divided into two parts. So we can simply say that in this case, the variation is less. And if the variation is less, so the chances of survival will be less. Because I have given you the examples of these beetles. अगर variation बहुत कम होगा, तो बदलाव नहीं होगा, तो ये हमेशा red red color का आता रहेगा. अगर red red color का आता रहेगा, तो फिर ये इसके chances कम हो जाएंगे. So variation is very important. अरे यार गया. This screen is visible to you, beta? Yes, sir. Okay. So moving further, you will see that here the single parent, so variation is less and chances of survival is less.
And since only a single parent DNA is involved here, so we can simply say that the offspring is exact, means बहुत हद तक कॉपी, एक ही पेरेंट का डीएनए तो ज्यादा चेंजेस नहीं होंगे, तो बहुत हद तक कॉपी होता है, यानी सिमिलर होता है अपने पेरेंट्स के, यानी कि बहुत हद तक ये कॉपी होता है, एग्जैक्टली कॉपी होता है अपने ही पेरेंट्स के. ओके, सो वी कैन से दैट दिस इज द इन दिस द ऑफस्प्रिंग इज कॉपी ऑफ इट्स पेरेंट्स, यानी कि एग्जैक्ट कॉपी होता है. बहुत कम चांसेस, बहुत ही कम वेरिएशन देखने को मिलती है, लेकिन होगी जरूर, बिकॉज इसका भी डीएनए बायोकेमिकल प्रोसेस से कॉपी हुआ है. तो ऐसा नहीं कि बिल्कुल 100% accurate and reliable, बिल्कुल 1-1 mm का फर्क नहीं होगा बॉडी साइज में किसी भी चीज में, ऐसा नहीं है. होगा चेंज, लेकिन बहुत माइनर, लेकिन होगा जरूर. यहाँ पर इफ आई एम टॉकिंग अबाउट दिस वन इज हियर इफ आई टेकन दिस वन इज मेल गैमेट एंड दिस वन इज फीमेल गैमेट. ओके, सो व्हेन दिस गैमेट डिवाइड्स इनटू टू पार्ट्स, अब ये डिवाइड हुआ डीएनए कॉपी इसने खोला, ठीक है, और ये कुछ ऐसे सेल बनाए, यानी कि डिप्लॉइड सेल से ही पहले हैप्लॉइड सेल बनता है. कुछ सेल्स हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होते हैं जो कि डिप्लॉइड होते हैं, वो हैप्लॉइड में कन्वर्ट हो जाते हैं. जैसे टेस्टिस में ऐसा होता है, मेल्स में टेस्टिस में ऐसा होता है कि कुछ हमारे पास स्पेशलाइज सेल होते हैं, दे आर डिप्लॉइड इन नेचर, बट व्हेन इट डिवाइड्स दे गेट कन्वर्टेड इनटू हैप्लॉइड सेल्स एंड दे वी कॉल देम स्पर्म सेल्स और गैमेट सेल्स इन द मेल. एंड द सिमिलर वे फीमेल्स में भी ऐसे होता है कि कुछ सेल्स ऐसे होते हैं जो डिप्लॉइड होते हैं, बाद में वो खुद ओवम, यानी दे गेट कन्वर्टेड इनटू द हैप्लॉइड सेल्स, हैप्लॉइड्स में कन्वर्ट हो जाते हैं. सो यहाँ पर ये जो डिविजन हुआ है, इसको हम लोग बोलते हैं मियोसिस. व्हाट वी कॉल्ड इट, मियोसिस. मियोसिस एक होता है माइटोसिस. माइटोसिस में मतलब डिप्लॉइड बनेंगे, 2n, इसको हम लोग बोलते हैं 2n, यानी डिप्लॉइड सेल्स. और यहाँ पर हमारे पास ये खाली n है, n मतलब हैप्लॉइड सेल्स, दे आर दी हैप्लॉइड सेल्स. ओके, सो दिस इज अ सिंगल वन एंड दिस इज अ सिंगल वन, दिस एंड दिस इज अ सिंगल वन एंड दिस इज अ सिंगल वन. When this ovum and this sperm fuses together, it will result in the formation of zygote. When this sperm and this ovum fuses together, it will again result in the formation of zygote. So now this is N, this is N. So it will gives you again 2N, or this is also give you again 2N. And 2N means diploid. 2N means diploid. And N means haploid. N means haploid. Haploid. The N means haploid cells. Half number of chromosomes are there. So we can simply say that in sexual mode of reproductions, the gamete cells are being required. Okay. Moreover, since the involvement of two parents is being there, so we can simply say that the half of the characteristic will be from the male parent and half of the characteristic will be from the female parent. And moreover, we can simply say that ki dono mein characteristic hoti hai, to variation zyada hogi. Variation is more, or variation zyada hogi, to we can simply say that कि चांसेस ऑफ सर्वाइवल इज मोर, बिकॉज वेरिएशंस की वजह से कलर चेंजेस हो जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं, जिसकी वजह से वो ऐसी चेंजेस करने पर जो हमारे एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग सही होती है, तो वो हमें सर्वाइवल एडवांटेज प्रोवाइड करती है. गॉट इट, गॉट इट, बोथ ऑफ यू गॉट इट? सो प्लीज कॉपी दिस वन, प्लीज कॉपी दिस वन.
Done. So doing. Okay. डन बेटा. यस सर. अनुष्का. यस सर. ओके लेट्स मूव फर्दर. सो नाउ आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट व्हाट वुड हैपन इफ डीएनए इज नॉट कॉपीड प्रॉपरली. मींस इफ द डीएनए इज नॉट कॉपीड प्रॉपरली एंड व्हाट वुड हैपन व्हाइल कॉपीइंग द डीएनए. समटाइम्स इट हैपन दैट the DNA is not copied properly, then what would happen? So you know that DNA is a genetic material that contains genetic information, yani inheritory information. जो हमारे पास हमारे पूर्वज ने हमारे ancestors ने जो भी information collect की है वो उनके DNA में थी. उनके DNA से हमारे अंदर आई, हमारे DNA से आगे offsprings में जाएगी. So this is a process that we can simply say that DNA is a we can simply say that DNA is a genetic material that contain the genetic information or the information of our inheritance. Okay, whatever the cell is going to perform its function, it is stored in DNA. Matlab cell jo bhi kaam karega wo DNA mein. Like DNA is a software of the cell. Okay, ab DNA jab ab muh se to jaake nahi bolega na, it will not say that mitochondria you start doing this work and you start doing this work. No, it will not say. तो क्या करता है कि ये जो डीएनए होता है इसके पास कोडिंग होती है कि पर्टिकुलर टाइम पर ये एक पर्टिकुलर तरह का प्रोटीन रिलीज करने की कमांड देता है राइबोसोम्स को. मींस डीएनए हेल्प द राइबोसोम्स टू सिंथेसाइज डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोटीन्स एंड व्हेन
each protein has some specified functions or responsible for doing some functions. So जिस तरह से मैं बोलूंगा कि कोई एक पर्टिकुलर तरह का प्रोटीन निकला तो सेल ने ये वाला काम करना शुरू कर दिया, इफ बी तरह का प्रोटीन निकला तो द सेल स्टार्ट डूइंग सम डिफरेंट फंक्शंस. सो इट इज सिमिलर, हम बोलेंगे कि ये कुछ इस तरह से है कि डीएनए के अंदर एक जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है, कोडिंग होती है एक पर्टिकुलर काम को कराने की, और अगर वो काम वो कोडिंग गड़बड़ हो जाए तो सेल काम सही से नहीं कर पाएगा. ये जैसे ऐसा है कि आप यू हैव सीन दैट मोबाइल फोन, इन अ मोबाइल फोन जस्ट इमेजिन वी हैव अ सॉफ्टवेयर इन द मोबाइल फोन, वी जस्ट डायल सम नंबर एंड प्रेस द ग्रीन कलर द कॉल विल स्टार्ट, वी जस्ट स्पेसिफाइड ऑन सम एप्लीकेशन द कैमरा विल स्टार्ट. सो अगर सॉफ्टवेयर नहीं होगा तो कैमरा स्टार्ट नहीं होगा, भले ही कैमरा है वहां पे लेकिन स्टार्ट नहीं होगा. और सपोज कीजिए कि हमारे पास एक वॉशिंग मशीन है एंड इन दिस वॉशिंग मशीन वी हैव अ सॉफ्टवेयर दैट इतने पर्टिकुलर टाइम के बाद ये रिंस करेगा, इतने स्पिन करेगा, उतने टाइम तक ये साइकिल घुमाएगा, टेम्परेचर सेट करेगा. वी हैव दिस सॉफ्टवेयर ऑफ वॉशिंग मशीन. जस्ट इमेजिन कीजिए कि मैंने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर इस वॉशिंग मशीन में ट्रांसफर कर दिया, विल इट वर्क? विल द वॉशिंग मशीन वर्क इफ वी ट्रांसफर द सॉफ्टवेयर ऑफ मोबाइल फोन इनटू द वॉशिंग मशीन? No, obviously not, because we have not coded the washing machine software as the mobile software. Mobile ka software ekdam different hai. So bilkul yahi condition hogi ki jab jo kaam karne ke liye washing machine design ki gayi hai, agar usko chalane ke liye uska software nahi hoga particular, to washing machine kya karegi? Ultimately kharab ho jayegi, wo kaam hi nahi karegi. So in the similar way, yahan par bhi wahi likha hua hai ki genetic material, DNA contains genetic information of the cell. Whatever the cell is going to perform its functions, if it is stored in DNA in the form of gene. कि cell जो भी काम करेगा, वो किसमें है? Gene में stored होता है. If DNA is not copied properly, अगर DNA सही से copy नहीं होगा, तो फिर जो protein निकालने की इसके पास information थी, synthesize कराने की information थी, वो mismatch हो जाएगी, गड़बड़ हो जाएगी. तो हो सकता है कि कोई different तरह का protein निकालने लग जाए, और cell जो है, जो function के लिए वो बनाया गया, वो function ना छोड़ करके कोई दूसरा function करने लग जाए. What is cancer? What happens in the cancerous cells? Cancer cells में क्या होता है कि आपकी radiations की वजह से या किसी ऐसी चीज की वजह से आपका DNA की coding गड़बड़ हो जाती है, जिसकी वजह से वो जिस काम को करने के लिए डिजाइन किया गया था वो काम ना छोड़ करके वो दूसरा तरह का काम करने लग जाता है. अब हमारी बॉडी के अंदर जो apparatus लगे हुए हैं, किडनी का काम है फिल्ट्रेशन करना, वो काम ना करके अगर कोई दूसरा काम करने लग जाए तो हमारी किडनी खराब. तो यही तो कैंसरस सेल्स में होता है कि रेडिएशन या किसी भी चीज से हमारा जेनेटिक मटेरियल यानी डीएनए की कोडिंग गड़बड़ हो जाती है, जिसकी वजह से वो डिफरेंट तरह के सेल्स को प्रोड्यूस करने लग जाता है, एंड दिस रिजल्ट्स इन अ बिग मतलब अलग अलग तरह के सेल्स हमारी बॉडी के अंदर सिंथेसाइज हो जाएंगे, उसकी वजह से हम लोग सर्वाइव नहीं कर पाएंगे. सो इफ द डीएनए इज नॉट कॉपीड प्रॉपरली, द डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोटीन इज सिंथेसाइज, अलग तरह का प्रोटीन बनेगा, सिंथेसिस विल टेक प्लेस, विच रिजल्ट इन माल फंक्शनिंग ऑफ द सेल, जिसकी वजह से सेल की इम्प्रॉपर फंक्शनिंग हो जाएगी, एंड रिजल्ट इन द म्यूटेशंस, उसकी वजह से म्यूटेशंस हो सकता है, मतलब हमारी बॉडी के अंदर कुछ भी चेंज हो सकता है, किसी के समटाइम्स कभी भी जुड़ सकते हैं, दो ऑफस्प्रिंग होते हैं वो जुड़े हुए पैदा हो सकते हैं, मतलब कोई भी बीमारी हो सकती है, कोई ऐसी बीमारी हो सकती है जिसकी वजह से म्यूटेशंस हो जाए, मतलब म्यूटेशंस हो सकता है, या फिर कुछ ज्यादा ही लेवल पर डीएनए के अंदर कॉपिंग में गड़बड़ हो गया, तो मोर ओवर इफ द कॉपीज इज नॉट डन प्रॉपरली, देन द सेल ऑर्गेनल, जो सेल के ऑर्गेनल है वो डिजाइन किए गए थे कोई एक पर्टिकुलर फंक्शन करने के लिए, लेकिन वो उसका डीएनए उसको वो कमांड नहीं देगा, तो क्या होगा? सेल एपरेटस विल रिजेक्ट द कॉपीड डीएनए, सेल एपरेटस जो यानी सेल ऑर्गेनल विल रिजेक्ट द कॉपीड डीएनए एंड द सेल विल अल्टीमेटली डाई. ये बिल्कुल ऐसे है कि जैसे आपने मोबाइल फोन के अंदर वॉशिंग मशीन का वॉशिंग मशीन में आपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर इंक्लूड किया, अब तो क्या होगा, वॉशिंग मशीन के जो एपरेटस हैं वो रिजेक्ट कर देंगे किसको, मोबाइल के सॉफ्टवेयर को, वो काम ही नहीं करेगा. इन द सिमिलर वे जो हमारा सेल डिजाइन किया जाता है उसका सॉफ्टवेयर अगर उसको नहीं मिलेगा काम करने के लिए प्रॉपर तरीके से, तो सेल ऑर्गेनेल विल रिजेक्ट द कॉपीड डीएनए एंड द सेल विल अल्टीमेटली डाई और सेल हमारा मर जाएगा. इसीलिए तुमने देखा होगा कीमोथेरेपीज में और इन सब में हम लोग जो करते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, रेडिएशंस डाल के उसको कुछ ज्यादा ही उसके डीएनए के अंदर चेंजेस ला देते हैं, जिसकी वजह से सेल पूरा जल ही जाता है एक तरह से, मतलब मर ही जाता है. रेडिएशन से हम लोग उसको मार देते हैं या फिर उसका डीएनए इतना ज्यादा चेंज कर देते हैं कि पूरा सेल एपरेटस उसको रिजेक्ट कर देता है और वो पूरा का पूरा डाई मर जाता है, अल्टीमेटली डाई. तो कीमोथेरेपी में हम लोग इसको यूज करते हैं. गॉट इट? गॉट इट बेटा? दैट व्हाट वुड हैपन इफ द डीएनए इज नॉट कॉपीड प्रॉपरली, इट मे बी रिजल्ट इन मालफंक्शनिंग ऑफ द सेल, अगर थोड़ा बहुत हुआ है, और ज्यादा अगर हो गया तो फिर तो सेल अल्टीमेटली डाई कर जाएगा. ओके, तो प्लीज कॉपी दिस वन.
Got it, beta. Clear? Done? Sir, doing. Okay. When you're done, please let me know, okay? What's the first word of second last line? Moreover. Okay. Done, sir. Okay. Done, sir. Okay. So let's move further. The another is that's I have seen that if the DNA is being copied by the single parent, then it will be like this. But if it is being copied by the asexual mode of reproduction, then it will be like this. Half of the DNA is from the male parent and half of the DNA is from the female parents. So in that case, sexual mode of reproduction, the variation is most because the DNA of half of the DNA of male parent and half of the DNA of the female parent is being involved here. Okay. Got it. So this is the way that we can see that how the variation is more in this. Now, we have a question, very important, कहीं बार ये पूछा गया examination में. Write a note on how reproductions help in variations. कि किस तरह से reproduction जो है वो variations में help करता है among the organism. ठीक है? तो उसका simple सा जवाब ये है कि whenever
ये भी मैं डिस्कस कर रहा था कि वेरिएशंस होने की वजह से, यानी बदलाव होने की वजह से, या सॉरी रिप्रोडक्शन होने की वजह से किस तरह से हमारे बॉडी के अंदर चेंजेस आते हैं, चेंजेस। सो क्योंकि डीएनए कॉपी होता है, तो डीएनए जब हाफ 50% मेल का 50% फीमेल का होगा, तो भाई जो ऑर्गेनिज्म होगा वो तो उसके अंदर वेरिएशन आएगा ना, चेंजेस तो आएंगे। और अगर ये भी कॉपी हो रहा है, सपोज करो सिंगल पेरेंट का डीएनए, ये भी कॉपी होकर कैसे आया, तो ये भी एक बायोकेमिकल प्रोसेस से होगा, बायोकेमिकल प्रोसेस। और हमारी बॉडी के अंदर हमेशा कंडीशन सेम नहीं रहती, हमारी बॉडी के अंदर तो टेम्परेचर भी सेम नहीं रहता, थोड़ा बहुत अप एंड डाउन होता रहता है, कभी टेम्परेचर ज्यादा हो जाता है, कभी कम हो जाता है, कभी पानी की डिफिशियंसी हो जाती है, कभी पानी की ज्यादा पानी हो जाता है बॉडी के अंदर। तो जब ये प्रोसेस कंटिन्यू कर देने, कभी प्रोटीन ज्यादा, कभी कुछ, मतलब वी कैन नॉट से दैट द कॉन्स्टिट्यूशंस या कॉन्स्टिट्यूएंट्स इन एवरी सेल्स एवरी टाइम्स इज सेम, नो। सो वेन एवर द रिप्रोडक्शन इज टेकिंग प्लेस ड्यूरिंग दैट टाइम, it is taking place with the help of DNA copying is taking place, so it generally takes place with the help of biochemical process, and since no biochemical process is 100% accurate and reliable, so we can simply say that the copied DNA is similar but not 100% same. We can say that the copied DNA is same, it is similar, the original one, but not 100% accurate exact, not 100% accurate and exact. So, अगर हल्का सा भी चेंज आया डीएनए में कॉपी होने की वजह से, तो वेरिएशन आएगा, बदलाव आएगा, क्योंकि डीएनए ही रेस्पॉन्सिबल होता है सब चीज के लिए, शेप के लिए डीएनए रेस्पॉन्सिबल है, कलर के लिए डीएनए रेस्पॉन्सिबल है, आईज के कलर, एवरीथिंग डीएनए, हर चीज के लिए, हमारी बॉडी के अंदर जो भी कुछ बन रहा है वो सब का सब। तुम खुद सोच सकते हो कि जब हम लोगों ने अपना वी स्टार्टेड हाफ ऑफ द डीएनए फ्रॉम द मेल पेरेंट एंड हाफ ऑफ द डीएनए फ्रॉम द फीमेल पेरेंट, ओके। So, यहां पर हमारे पास है, when they fuse together, they form zygote, and with 50% characteristic of the male parent and 50% characteristic with the female parents. Now, अब खुद सोचिए कि इस एक organism, इस एक cell से, this is called zygote, अब ये cell further divide करेगा, तो इसके DNA के पास कितनी information है? अगर मैं आपको समझाऊं, तो एक human genome project था, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, उसके अंदर सिर्फ यही था कि हम लोग अपने डीएनए जो है, एक इंसान का जो डीएनए होता है, उसके डीएनए में कितनी इंफॉर्मेशन छुपी हुई है, तो उसको हम लोग स्टोर कर लें, ठीक है, मतलब इस निकालने की कोशिश करेंगे कैसे। सो इतनी इंफॉर्मेशन मिली थी हम लोग को कि अगर हम लोग के पास थाउजेंड्स बुक्स हो और उन थाउजेंड्स बुक्स में से हर एक बुक में 1000 पेजेस हो, तब भी हम लोग 20-30% ही हम लोग लिख पाए थे डीएनए की इंफॉर्मेशन, अदरवाइज हम लोग बाकी नहीं लिख पाए थे, हम लोग को समझ ही नहीं आई थी कि इसकी वर्किंग क्या है, उसका वर्किंग क्या है, उसका वी आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड। सो ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था जो डीएनए की इंफॉर्मेशन निकालने के लिए किया गया। सोचो इस डीएनए के पास इतनी इंफॉर्मेशन है कि इसी डीएनए से हमारा आईज के सेल्स बनने, इसी डीएनए से हमारे किडनी के सेल्स बनने, इसी डीएनए से हमारे पर्टिकुलर टाइम पर नर्व सेल्स, मतलब यही वो डीएनए है जिससे हम लोगों ने अपनी लाइफ स्टार्ट करी, और इसी के पास इतनी इन्फॉर्मेशन थी कि पर्टिकुलर टाइम पर ये डिवाइड करता जाएगा और इट विल स्टार्ट फॉर्मिंग आर डिफरेंट पार्ट्स ऑफ आवर बॉडी, बोन सेल्स, किडनी सेल्स, कार्डियक सेल्स, अलग अलग तरह के सेल्स हमारी बॉडी के अंदर, वो सब इसी से बने, इसके डीएनए में इतनी इन्फॉर्मेशन है। तो इसमें हल्का सा भी चेंज आया कॉपी के पर, तो जाहिर सी बात है चेंज हमारी बॉडी के अंदर आएगा, जिस कोडिंग पर, जिस स्टेप पर चेंज हम लोग को मिलेगा, वहीं से हमारी बॉडी के अंदर चेंजेस आ जाएंगे। सो we can simply say that ki whenever the reproductions take place there must be dna copying take place, matlab dna copying hogi hi hogi, ye baat fact hai ki bagair dna ke to reproduction ho nahi sakta. So since dna copying is done by biochemical process taking place inside the body and no biochemical process is 100% accurate and reliable, so the copied dna is similar to hoga but not 100% accurate and same, or not 100% accurate and exact. Okay, so this minor change in DNA copies during reproduction causes variation in among the organism mein variations hoti hai. Ab ye jo variations hai ye sexual mode of reproduction mein zyada hoti hai kyunki usme to 50-50% hamara DNA bilkul do different organism se aa raha hai, but this is less in the asexual mode of reproduction because usme ek hi organism ka DNA hai,
कोई दो इन्वॉल्वमेंट नहीं हो रहा तो यही कॉपी कर रहा है, लेकिन इसमें भी होगी लेकिन बहुत बहुत कम एज कंपेरिजन टू इफ वी आर कंपेयरिंग विद द सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन के ऑर्गेनिज्म से हम लोग कॉपी कंसिडर कर रहे हैं। तो सो इस तरह से हम बोलेंगे कि हमारे पास जो वेरिएशन है वो बदलाव जो चेंजेस होते हैं वो अलग अलग तरीके से हम लोग को देखने को मिलते हैं। तुमने देखा अभी होगा केस ऑफ आइडेंटिकल ट्विन्स, कुछ ट्विन्स ऐसे होते हैं जो बिल्कुल आइडेंटिकल होते हैं, तो कई दफा ऐसा होता है कि हमारे पास जब मेल और फीमेल गैमेट्स फ्यूज करते हैं 50% ऑफ द मेल गैमेट एंड 50% ऑफ द फीमेल गैमेट, ठीक है, ये आपस में फ्यूज करेंगे, दे विल गिव्स यू द जायगोट, जायगोट मिलेगा आपको। अब ये जायगोट फर्दर डिवाइड करने लग जाता है और एक बंच मास ऑफ सेल्स बना लेता है, उसके बाद एम्ब्रियो बनता है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि ये अपना कॉपी करेगा, एक और अपना एक और कॉपी कर लेगा, एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन से कॉपी हुआ, और उसके बाद ये फर्दर अलग अलग तरीके से ग्रो करने लग जाते हैं, ये अलग तरीके से, ये अलग तरीके से, और ये एक अलग, ये अलग एम्ब्रियो बन जाएगा इससे, और ये अलग एम्ब्रियो बन जाएगा। उस केस में जो ट्विन्स होते हैं वो आइडेंटिकल होते हैं, बिकॉज ये अपना कॉपी करके इसका बना, तो इन दोनों का बहुत हद तक सेम होता है, दे आर गोइंग टू हैव सेम थिंग्स। फिर भी चेंजेस आते हैं, फिर भी आप उसको 100% एक्यूरेट एंड एग्जैक्ट नहीं बोल सकते, भले ही वो पहले सेल का हमारा कॉपी बना हो, लेकिन उसके बाद भी आप कुछ ना कुछ चेंजेस देखोगे कि आपको नोज, ईयर्स के साइज, आईज में किसी ना किसी चीज में आपको चेंजेस मिलेंगे, क्योंकि ये भी फर्दर डिवाइड कर रहा है, ये भी फर्दर डीएनए कॉपिंग कर रहा है, तो वेरिएशन आएंगे। सो आइडेंटिकल ट्विन्स हैं, ओके, लेकिन इट डज नॉट मीन्स कि उनके अंदर दे आर 100% एक्यूरेट एंड एग्जैक्ट, नो, वेरिएशन अभी भी होगी लेकिन थोड़ी कम होगी, ओके, और आइडेंटिकल ट्विन्स नहीं होते तो फिर तो जेंडर भी चेंज हो जाता है, मेल और फीमेल हो सकते हैं, आइडेंटिकल ट्विन्स में हमेशा मेल होंगे तो या फिर फीमेल्स होंगे, दोनों सेम होते हैं, दे आर नॉट दी मतलब हम बोलेंगे कि आइडेंटिकल ट्विन्स जो होते हैं वो सेम होते हैं, बट अगर आइडेंटिकल ट्विन्स नहीं है तो फिर उनमें मेल और फीमेल तक हो सकते हैं, अलग अलग हो सकते हैं, अब वो कैसे होते हैं दैट विल गोइंग टू स्टडी इन दी फर्दर पार्ट वेर वी विल डिस्कसिंग दी रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स। सो प्लीज कॉपी दिस वन, यू गॉट इट, समझ आया ये टॉपिक? यस सर, यस सर।
Sir Dan. Dan. Okay. So, should we continue the other topics? The next topic is types of asexual mode of reproduction. So that we'll be going to study in the next class. बस यहाँ पर आप ये point और लिख लीजिए खत्म. उसके बाद हम लोग types of asexual mode of reproduction will be going to study in the next class. Okay. Write down the type asexual mode of reproduction. No gametes is involved. Mode of reproduction occurs lower primitives, lower primitive organism. Variation is less. And then that's over for today.